गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, टुडे आवर केमिस्ट्री टॉपिक इज प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रांजिशन एलिमेंट, ए पार्ट ऑफ डी एंड एफ ब्लॉक ऑफ प्लस टू केमिस्ट्री। नंबर वन प्रॉपर्टी, बेटे एक प्रॉपर्टी आप कर ली सी हार्डनेस। सैकेंड प्रॉपर्टी, ट्रांजिशन एलीमेंट फार्म कलर्ड कंपाउंड। जेडे बेटे ट्रांजिशन एलीमेंट है इन्हां दे कंपाउंड की होंगे है कलर्ड होंगे है, दे फार्म कलर्ड कंपाउंड। बेटे ना एक क्वेश्चन एग्जामीनेशन पॉइंट ऑफ व्यू नाल बहुत इंपॉर्टेंट है, तुहानू ये पेपर च क्वेश्चन लगभग आ जाता है, वाई ट्रांजिशन एलीमेंट फार्म कलर कंपाउंड्स, जां तुहानू कंपाउंड दे के पुछ लैंदा है भी किहड़े कलर है ते किहड़े कलर लैस है। ठीक है, तो क्वेश्चन इज वाई ट्रांजिशन एलीमेंट फार्म कलर कंपाउंड। Formation of colored compound by transition element can be explained on the basis of crystal field splitting theory. On the basis of crystal field splitting theory, under the effect of ligands, d orbitals split into two or more than two set of degenerate orbitals. बच्चे जो d orbital होंगे ने ना, इन्हों की isolated जो एटम है इन्हों की एनर्जी सेम होंगी है, isolated आयन की भी एनर्जी सेम होंगी है, पर जो इन दे नाल ligands लग जाते हैं, चाहे वाटर मालिक्यूल लग गए, अमोनिया लग गया, तो अंडर द इफेक्ट ऑफ लीगेंड्स देयर डी ऑर्बिटल स्प्लिट इनटू मोस्टली टू आर मोर देन टू सेट ऑफ डीजनरेट ऑर्बिटल्स। वन सेट हैव मोर एनर्जी देन द अदर। एक सेट की एनर्जी ज़्यादा है, दूजे सेट की एनर्जी घट। When ordinary light strike on the ion of transition element, their electron in lower d orbital get energy from the light and jump into higher d orbital, which is known as dd transition. dd transition and complementary light appear as a colored. Only those ions are colored which have partially filled d orbitals. If d orbitals are completely filled or vacant, then they are colorless. For example, zinc Zn2 positive ion have completely filled d orbital, Zn2 positive ion is colorless. Scandium 3 positive ion do not have any electron in d orbital, therefore Scandium 3 positive is also colorless. Only those ions are colored which contain 1 to 9 electron. ठीक है, next property which is very important, most of the transition element are paramagnetic. एक ही होंगे ने पैरामैग्नेटिक होंगे है। बच्चों बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है,
ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਕਰੰਟ ਰਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਮੈਗਨੇਟ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਕਰੰਟ ਮੈਗਨੇਟ ਬਣਾਉਂਦਾ ਨਾ ਚੁੰਬਕ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ ਕਿਹਦੇ ਦੁਆਲੇ ਘੁੰਮਦਾ ਹੈ? ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਦੇ ਦੁਆਲੇ। ਮੈਗਨੈਟਿਕ ਕਰੈਕਟਰ ਆਫ ਦੀ ਟ੍ਰਾਂਜੀਸ਼ਨ ਐਲੀਮੈਂਟ ਇਜ਼ ਰਿਲੇਟਡ ਵਿਦ ਦੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਿਕ ਕਨਫੀਗਰੇਸ਼ਨ। ਇਟ ਇਜ਼ ਰਿਲੇਟਡ ਵਿਦ ਦੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਿਕ ਕਨਫੀਗਰੇਸ਼ਨਸ। ਇਫ ਐਟਮ ਆਰ ਆਈ ਹੈਵ ਕੰਪਲੀਟਲੀ ਫਿਲਡ ਡੀ ਓਰਬਿਟਲਸ, such ions are diamagnetic. If ions have unpaired electron, they are paramagnetic. Paramagnetism is related with the spin and orbital motion of the electron. Magnetic moment is equal to 4s s plus 1 l l plus 1 square root, where s number of spin quantum number and l magnetic moment due to orbital. L is a azimuthal quantum number. In case of d block element, we can ignore L. Actually bete ki hai, main tonu dassan frankly, ਜਿਹੜਾ ਐੱਲ ਹੈ ਅਜਿਮਥਲ ਕੁਆਂਟਮ ਨੰਬਰ, ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਗਨੋਰ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਪਲੱਸ ਟੂ ਸਟੈਂਡਰਡ ਤੱਕ। ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵੀ ਕੰਸੀਡਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੇਪਰ ਜਿਹੜਾ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛੇਗਾ ਨਾ ਉਹ ਪੁੱਛੇਗਾ ਮੈਗਨੈਟਿਕ ਮੂਮੈਂਟ ਡਿਊ ਟੂ ਸਪਿਨ। ਮੈਗਨੈਟਿਕ ਮੂਮੈਂਟ, ਇਹਦਾ ਯੂਨਿਟ ਹੁੰਦਾ BM, ਬੋਹਰ ਮੈਗਨੇਟ। ਔਰ ਪਲੱਸ ਟੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਚਣ ਵਾਸਤੇ ਐੱਲ ਨੂੰ ਇਗਨੋਰ ਕਰ ਦਿੰਦੇ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਐਰਰ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੱਚਾ ਪਤਾ ਵੀ ਐੱਸ ਕਾਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਐੱਨ ਓਵਰ ਟੂ। ਐੱਨ ਨੰਬਰ ਆਫ ਅਨਪੇਅਰਡ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ, ਅਤੇ ਸਪਿਨ ਕੁਆਂਟਮ ਨੰਬਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ 1/2 ਹੁੰਦਾ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਐੱਸ ਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਕੀ ਭਰ ਦਿੰਦਾ ਬੇਟੇ? ਐੱਨ ਓਵਰ ਟੂ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਈਜ਼ੀ ਜਿਹਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਦਿੰਦਾ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਕਰੈਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਅਪਰੋਕਸੀਮੇਸ਼ਨ ਲੈ ਲੈਂਦੇ, ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਇਗਨੋਰ ਕਰਤਾ 0-0 ਨਾਲ। ਔਰ ਐੱਨ ਓਵਰ ਟੂ ਨੂੰ ਬੇਟੇ ਮੈਂ 1/2 ਨੂੰ ਮੈਂ ਕੋਮਨ ਕੱਢ ਲੈਂਦਾ, ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੀ ਆ ਜਾਊਗਾ? ਐੱਨ ਐੱਨ ਪਲੱਸ ਟੂ ਬੀ ਐੱਮ, where n number of unpaired electron. More are the number of unpaired electron, more will be the magnetic moment, more will be the paramagnetic character. ਇਹ ਵਿੱਚ ਦੋ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀਆਂ ਸੀ ਨਾ ਜਿਹੜੀਆਂ, ਦੇ ਫਾਰਮ ਕਲਰਡ ਕੰਪਾਊਂਡ, ਦੇ ਆਰ ਪੈਰਾਮੈਗਨੈਟਿਕ, ਦੇ ਆਰ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ। ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਪੈਰਾਮੈਗਨੈਟਿਕ ਕਿਹੜੇ ਹੋਣਗੇ? ਜਿਹਨਾਂ 'ਚ ਅਨਪੇਅਰਡ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ ਹੋਣਗੇ। ਅਤੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਸਿੰਪਲ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਜਿਹੜਾ ਕਲਰਡ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਪੈਰਾਮੈਗਨੈਟਿਕ ਹੋਏਗਾ, ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਤਾਂ ਕੀ ਹੈ? ਸੇਮ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ ਬੱਚਿਓ ਹੈ ਟ੍ਰਾਂਜੀਸ਼ਨ ਐਲੀਮੈਂਟ ਦੀ, ਦੇ ਸ਼ੋ ਵੇਰੀਏਬਲ ਵਲੈਂਸੀ। ਜਿਹੜੇ ਵਿੱਚੋਂ ਟ੍ਰਾਂਜੀਸ਼ਨ ਐਲੀਮੈਂਟ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਇੱਕ ਬੜੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਹੈ
ए वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं, वेरिएबल वैलेंसी शो करते हैं। जिमें मैगनीज है, ये दो भी शो करता, सत्त भी करी जाता। आयरन जीरो भी करता, वन भी करता, टू भी करता, सिक्स तक कर देता। क्रोमियम किन्नी कर लेंदा, सिक्स तक। ये वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट क्यों शो करते हैं बच्चों, बड़ा इंटरेस्टिंग है, समझने वाली गल है। जेड़ा एन माइनस वन डी है ते एन एस है, तुसी कहना है, तुहानू पुछदा कोई भी वाई दे शो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट, तुसी कन्फ्यूज नहीं होना। तुसी कहना है एन एस एंड एन माइनस वन डी ऑर्बिटल हैव वेरी स्मॉल डिफरेंस इन एनर्जी, दे एनर्जी इज कंपेरेबल। एन एस ते एन माइनस वन डी दी बेटे एनर्जी की है, कंपेरेबल है। बोथ कैन टेक पार्ट इन केमिकल बॉन्डिंग, दोनों ही ये केमिकल बॉन्डिंग च पार्ट ले सकते हैं। एंड लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट इज ड्यू टू द पार्टिसिपेशन ऑफ एन एस इलेक्ट्रॉन। इन्हें कॉमन ऑक्सीजन से दो है, एन एस दो होंगे है। जे कल्ले एन एस ही केमिकल च पार्ट लेंदे है तो एक ही शो करनगे, लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट। एंड हायर ऑक्सीडेशन स्टेट is due to the participation of ns and n minus 1d orbital. जो दोनों पार्ट ले लेंगे, जो ज़्यादा थोड़ी जी एनर्जी मिल गई तो दोनों पार्ट ले लेंगे, तो फिर वो हाई ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर जाएंगे। ठीक है मित्रों, नेक्स्ट पार्ट है अपना, दे एक्ट एज ए कैटालिस्ट। बट तुसी ऑर्गेन कैमिस्ट्री आप कहने कैटालिस्ट, हाइड्रोजन की जो आप एडिशन करते हैं अल्कीन ते तो उदो कैटालिस्ट बेटे यूज करते हैं, प्लैटिनम निकल। जदों बेटे आप सल्फ्यूरिक एसिड बनाने हैं उदों भी आप कैटालिस्ट यूज करते हैं, नाइट्रिक एसिड ते प्लैटिनम यूज करते हैं। जदों आप अमोनिया बनाने हैं उदो आयरन करते हैं यूज कैटालिस्ट। तो जो भी बेटे आप कोई भी रिएक्शन करते हैं कैटालिस्ट यूज करते हो, इनका की होंगे ट्रांजिशन एलीमेंट का होंगे। नाउ द क्वेश्चन इज वाई ट्रांजिशन एलीमेंट एक्ट एज ए कैटालिस्ट। बेटे ना कैटालिस्ट का फंक्शन की होंगे, बहुत सारे कह रहे हैं भी कैटालिस्ट इस रिएक्शन की स्पीड को इनक्रीज करता पर रिएक्शन जी पार्ट नहीं लेंदा, वो गलत है। एक्चुअली बेटे की होंदा कैटालिस्ट रिएक्शन जी पार्ट लेंदा है, एक स्टेप दे विच कंज्यूम होंदा है ते दूजे स्टेप दे विच ओ रीप्रोड्यूस हो जाता है। बेटे एक्चुअली की है, कैटालिस्ट एक चोर चाबी है। चोर चाबी की है, जिमें जिंदे दंदे वध कट सकते जेडे मर्जी जंतरे नूं आपां ला दिंदे आ उहनूं चोर चाबी कहिंदे ना, दंदे जे हुंदे चाबी दे उह वधे घटे जे उह जिवें मर्जी आपां चेंज कर लैंदे आ। तुसीं कहना भी जिहड़ा कैटालिस्ट है उहदी एक प्रॉपर्टी है, वह वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है। वह की करता है, इस प्रॉपर्टी दे नाल अपनी वैलेंसी शो कर देता है अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट ऑफ द एलीमेंट। जो एलीमेंट दो वैलेंसी चाहता है दो शो कर देता, तीन चाहता तीन कर देता, जे जा मोज चपेट मार लेता है, क्योंकि ये अपनी वैलेंसी नू चेंज करता है। तो चेंज जो करके उन्दे नाल इंटरमीडिएट बना लेता है तो कैटालिस्ट एक्ट करता। लिखो हुण, ड्यू टू वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट कैटालिस्ट फार्म इंटरमीडिएट कंपाउंड विद द रिएक्टिंग स्पीसीज बाय शोइंग ऑक्सीडेशन स्टेट अकॉर्डिंग टू इट्स रिक्वायरमेंट एंड एक्ट एज ए कैटालिस्ट।
बच्चों तुसी एक होर पढ़िया कैटालिस्ट भी दो तरह का होंगे, एक हैट्रोजीनियस ते एक होमोजीनियस। हैट्रोजीनियस की करता है ये भी तुहानू दसदा, बट जिहड़े ट्रांजिशन एलीमेंट होंगे है दे हैव समाल साइज एंड लार्ज न्यूक्लीयर चार्ज। न्यूक्लीयर चार्ज ज़्यादा है, साइज छोटा है। दे हैव लार्ज चार्ज डेंसिटी, दे आर वेरी गुड अब्जॉर्बेंट। ये बड़े की होंगे वधिया अब्जॉर्बेंट होंगे है, तो रिएक्टेंट नू अपने उत्ते अब्जॉर्ब कर लेंगे है, तो सरफेस एरिया इनक्रीज कर लेंगे है। ये पार्ट भी लिखना तुसी। ड्यू टू समाल साइज एंड हाई न्यूक्लीयर चार्ज ट्रांजिशन एलीमेंट हैव हाई पोलराइजिंग पावर, दे आर वेरी गुड अब्जॉर्बेंट, दे अब्जॉर्ब रिएक्टिंग स्पीसीज ऑन देयर स्पेस, एज ए रिजल्ट सरफेस एरिया इनक्रीज एंड रेट ऑफ रिएक्शन आल्सो इनक्रीज। तो बेटे कैटलिस्ट दो अबिलिटीज़ है, एक तो हाई पोलराइजिंग पावर, सेकंड इट्स अबिलिटी टू फार्म इंटरमीडिएट। ठीक है, नेक्स्ट प्रॉपर्टीज जिहड़ियां बेटे रह गई, 50% प्रॉपर्टीज रह गई, ये मैं नैक्सट वीडियो बनावांगा। मेरे ख्याल तुसी इहनूं ध्यान नाल सुन लो तो तुहाडा पेपर च क्वेश्चन हो जाना है।